सो गाइस सामने आप लोग देख पा रहे हो मेरी टीवीएस जुपिटर। अब ठीक है, इसमें ना एक अजीब सी आवाज़ आ रही है। जब भी मैं सेल्फ मार रहा था ना तो इंजन स्टार्ट होते ही गज़ ऐसी अजीब सी आवाज़ आती है। तो यार मुझे बताना अगर आप लोगों की स्कूटी में से भी ऐसी आवाज़ आती है, क्या है नॉर्मल है? अगर नॉर्मल है तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम मैकेनिक को दिखाएंगे। मैं एक बार स्टार्ट करता हूँ, आप एक बार इंजन की ना आवाज़ सुनना। देखो अभी एक हिसिंग आवाज़ भी आ रही है, एक बार यहाँ से चेक करो। एक हिसिंग सी आवाज़ आ रही है ना, इस आवाज़ की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, अभी तो कंटिन्यूस आ रही है। मैं एक बार दोबारा स्टार्ट कर दिखाता हूँ आपको, सुनना एक बारी। ये देखो अभी बीच में आती है ना गज़ करके। तो यार अगर इसका कोई सोल्यूशन है तो बताना गाइस मेरे को, अदरवाइज इसको देखते हैं मैकेनिक के पास जाते हैं, इसको चेक करवाते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो फिलहाल ये प्रॉब्लम मेरी टीवीएस जुपिटर में आ रही है।